ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବ, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆସ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ସର୍ଟ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ସର୍ଟ ଅପସନ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ଟେବୁଲକୁ ଏସେଣ୍ଡିଂ ଅର୍ଥାତ୍ ସାନରୁ ବଡ଼ କିମ୍ବା ଡିସେଣ୍ଡିଂ ଅର୍ଡର ଅର୍ଥାତ୍ ବଡ଼ରୁ ସାନ ଆକାରରେ ରଖିପାରିବ। ଫିଲ୍ଟର ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ଫିଲ୍ଟର ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଯେକୌଣସି ରୋର ଡାଟା ବିଷୟରେ ସୂଚନା ପାଇପାରିବ, ଏବଂ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଫିଲ୍ଟରର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ରୋର ଡାଟା ବିଷୟରେ ସୂଚନା ପାଇପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ସବ୍ ଟୋଟାଲ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ସବ୍ ଟୋଟାଲ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଯେକୌଣସି ରୋକୁ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ କରି ତାହାର ଟୋଟାଲ ଦେଖିପାରିବ, ଏବଂ ତୁମେ ରୋ ଗୁଡ଼ିକର କାଉଣ୍ଟ ପାଇପାରିବ ମାନେ ଗଣିପାରିବ। ତୁମେ ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ବହୁତ କାମ ସବ୍ ଟୋଟାଲ ଅପସନ ସାହାଯ୍ୟରେ କରିପାରିବ। ଆମେ ଟେକ୍ସଟ ଟୁ କଲମ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଟେକ୍ସଟ ଟୁ କଲମ ଅପସନର ସାହାଯ୍ୟରେ ଯଦି ତୁମ ପାଖରେ କମା ଏଟ୍ ଦି ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଇତ୍ୟାଦି ସହ ମିଶିକରି ଟେକ୍ସଟ ରହିଥାଏ, ତେବେ ତାହାକୁ ତୁମେ ଅଲଗା ଅଲଗା କରି ଅଲଗା କଲମରେ ଦେଖିପାରିବ। ଆମେ ଟୁଡେ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଟୁଡେ ଫର୍ମୁଲା ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ଡେଟ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ, ଅର୍ଥାତ୍ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ଡେଟ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ତାରିଖକୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। ଇୟର୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ଇୟର୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଡେଟ୍ରୁ ଇୟର୍ ଅର୍ଥାତ୍ ବର୍ଷର ଭ୍ୟାଲୁକୁ ବାହାର କରିପାରିବ। ଯଦି ତୁମକୁ ଦିଆଯାଇଥିବା କୌଣସି ଡେଟ୍ ମଧ୍ୟରୁ ମନ୍ଥକୁ ଖୋଜି ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଚାହୁଁଛ, ତେବେ ତୁମେ କେଉଁ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ? ଯଦି ତୁମକୁ ଦିଆଯାଇଥିବା କୌଣସି ଡେଟ୍ରୁ ମନ୍ଥକୁ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ, ତେବେ ତୁମେ ମନ୍ଥ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର, ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମରେ କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ଏବେ ଜାଣିବା ତୁମେ ଆଜିର କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ଶିଖିବ। ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କରିବ, ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ୱିଣ୍ଡୋ ମେନୁର କିଛି ଅପସନ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ନ୍ୟୁ ୱିଣ୍ଡୋ, କ୍ଲୋଜ୍ ୱିଣ୍ଡୋ, ଫ୍ରିଜ୍ ଏବଂ ସ୍ପ୍ଲିଟ୍। ତାପରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ତାହା ହେଉଛି କେୟାର ଅର୍ଥାତ୍ କ୍ୟାରେକ୍ଟର, କନକ୍ୟାଟେନେଟ୍, ଏକ୍ଜାକ୍ଟ, ଫାଇଣ୍ଡ, ଲେଫ୍ଟ, ରାଇଟ୍, ମିଡ୍, ଲୋୟର, ଅପର ଏବଂ ଟ୍ରିମ୍। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କର, କିମ୍ବା ତୁମେ ପୂର୍ବରୁ ସେଭ୍ କରିଥିବା କ୍ୟାଲ୍କ ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କରିପାରିବ।
तुम्हें कही पार आमे न्यू विंडो ऑप्शन रो व्यवहार कहीं करू न्यू विंडो रो व्यवहार करी तुम्हें काम करूथिबा न्यू विंडो परी आउ गोटे डुप्लिकेट विंडो पाई पारिबो आमे क्लोज विंडो ऑप्शन रो व्यवहार कहीं करू क्लोज विंडो ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुमर विंडो को बंद करी परिबो आसो वर्तमान एही वीडियो साहाज्यरे न्यू विंडो एवं क्लोज विंडो ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा वर्तमान विंडो ऑप्शन को व्यवहार करी न्यू विंडो एवं क्लोज विंडो को व्यवहार करबा पई प्रथमे तुम्हें कर्सर को नै विंडो ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर एहा परे सेठार थिबा न्यू विंडो ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे गोटे नुआ विंडो आसी जाइछि जेउथिरे पूर्व विंडो जहा थिला सेही भली आसी जाइछि एवं एहा अनटाइटल 1.2 हो जाइछि जहा कि पूर्वरु अनटाइटल 1 थिला एवं एथिरे मध्य पूर्व विंडो परी समान डाटा एथिरे आसी एवं जदि तुम्हें यह क्लोज करिबा पई चाहिबो तेबे पुनर्बार विंडो ऑप्शन को जाई एठार थिबा क्लोज विंडो ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा नुआ विंडो टी बंद होई जिवो एही परि भाबरे तुम्हें विंडो ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो वर्तमान तुम्हें स्प्लिट विषय रे सिखिबो कौन तुम्हें जानिछो आमे स्प्लिट रो व्यवहार काहे कि करू स्प्लिट फॉर्मूला द्वारा तुम्हें तुम्हारो सीट को चारोटी भागरे भाग करि परिबो एही वीडियो को देखी आमे स्प्लिट रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा स्प्लिट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारो सीट को चारोटी भागरे भाग करि परिबो एवं चारोटी भागरे समान डाटा को पाई परिबो एबे सीट को स्प्लिट करिबा पई तुम्हें गोटे सेल को सिलेक्ट करो जेउठारे तुम्हें तुम्हारो सीट को स्प्लिट करिबा पई चाहुछो अर्थात भाग करिबा पई चाहुछो या परे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को विंडो मेनू को नै गोटे थर क्लिक करो तापरे सेठार थिबा स्प्लिट ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो सीट चारोटी भागरे भाग हो जाइछि तुम्हें देखि परिबो या मझरे एभली भाबरे गारो आसी जाइछि जेउभली वीडियो रे देखा जाइछि एबे तुम्हें एहिठारे स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तळ को करी एहिठारे तुम्हें चेक करि परिबो तुम्हें देखि परिबो एहिठारे सबु भागरे इठारे रहिची स्क्रॉल बार एवं याकू ऊपर को किंबा तळ को किंबा बाम को किंबा डाहाण को करी तुम्हें चेक करि परिबो इठारे तुम्हें चेक करि परिबो तुम्हारो डाटा गुड़ी को मध्य समान डाटा चारोटी भागरे आसी जाइछी इठारे स्क्रॉल बार को तुम्हें व्यवहार करि परिबो एवं चेक करि परिबो समान डाटा चारोटी भागरे आसी जदि तुम्हें कौनसी सेल को सिलेक्ट करुछ कौनसी भागरे अन्य भाग गुड़ी करे समान जगारे सही सेल सिलेक्ट होई जिवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ वर्तमान एहा को पुनर्बार पूर्वावस्था को आनिया पई पुनर्बार विंडो मेनू को जाओ एवं स्प्लिट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हारो सीट पूर्व अवस्था को आसी जिवो आसो वर्तमान फ्रिज विषय रे सिखिबा फ्रिज ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारो सीट रे जे कोनसी रो किंबा कॉलम को फिक्स अर्थात स्थाई करि परिबो एहार अर्थ हेउची तुम्हें थरे रो किंबा कॉलम को फिक्स कला परे एवं ता परे तुम्हें जेते बळे
तुमर सीट को तुमर पॉइंटर किंबा एरो की द्वारा ऊपर को किंबा तल को करिबो सेते बेले तुमे फिक्स करितिबा रो एवं कॉलम गुड़ी को मूव होइ न थाय अर्थात गति करि न थाय सही सेल गुड़ी को तहार पूर्व स्थान रे स्थिर रही थाय जेते बेले की सीट रो अन्य भाग गुड़ी को ऊपर को किंबा तल को गति करि थाय एही वीडियो साहाज्य रे फ्रीज ऑप्शन विषय रे अधिक सीख वर्तमान फ्रीज ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुमे प्रथम रो एवं प्रथम कॉलम को फिक्स करिबा पई एही ठारे तुमे गोटिए सेल को सिलेक्ट करो जेऊ ठारे तुमे तुमरो कॉलम किंबा रो को फिक्स करिया पई चाहू छो जदी तुमे कोनसी रो किंबा कॉलम को फिक्स करिया पई चाहू छो तार परवर्ती जागा रे ताहा को सिलेक्ट करो एवं ता परे विंडो मेनू को जाओ एवं फ्रीज ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुमे देखि परिबो प्रथम रो रो तळे गोटे गारो आसी जाई छी एवं कॉलम रो डाहाण पाखरे गोटे गारो आसी जाई छी जेउ भळी तुमे वीडियो रे देखि परु छो एहा द्वारा तुमे फिक्स करथिबा रो एवं कॉलम गति करिवो नाही जेतेबेले तुमे तुमरो सीट को ऊपर को किंबा तळ को करी अन्य डाटा गुडी को मूव करिवो एबे जदी तुमे स्क्रॉल बार व्यवहार करी तळ को स्क्रॉल करूछ तबे तुमे देखि पारिवो तुमे फिक्स करथिबा रो टी सेही भली भाबरे फिक्स अछि एहा गति करू नाही एवं अन्य डाटा गुडी को तुमे तुमर सीट रे देखि पारिबो ता ऊपर को चली जाई छी एबे जदि तुमे चेक करिया पई चाहू छ तुमे फिक्स करथिबा कॉलम को तेबे जते बेले तुमे तुमर डाटा गुडी को डाहाण पाखो को स्क्रॉल करू छ एई बळी भाबरे स्क्रॉल बार को तुमे डाहाण को गति करू छ एवं तुमे देखि पारिबो तुमर डाटा गुडी को बाम आड़ को चली जाउ छी किंतु तुमे देखि परिबो तुमे फिक्स करथिबा कॉलम प्रथम कॉलम टी फिक्स अछि एहा गति करू नाही एही भली भाबरे तुमे स्क्रॉल बार व्यवहार करी तुमे एहा को चेक करि परिबो जदी एहा को पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबो तेबे तुमे पुनर्बार तुमर कर्सर किमा पॉइंटर को विंडो मेनू को नेकी जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो तापरे सेठार थिबा फ्रीज ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुमे देखि परिबो तुमर डाटा गुड़ी को पूर्व अवस्था को आसी जाई छी एवं सीट टी नॉर्मल अवस्था को आसी जाई छी वर्तमान तुमे समस्ते किछि नुवा फार्मूला गुड़ी को विषय रे सिखिबो आसो वर्तमान केयर अर्थात कैरेक्टर फॉर्मूला विषय रे सिखिबा केयर अर्थात कैरेक्टर फॉर्मूला रो सहाय्य रे तुमे जे कोनसी अल्फाबेट अर्थात अक्षर नंबर किंबा सिंबल रो लोकेशन को खोजी परिबो तुमे एही सब सिंबल गुड़ी को कीबोर्ड रे जानी परिबो आसो एही वीडियो को देखिबा एवं सेथिरु सिखिबा वर्तमान कैरेक्टर फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई तुमे कैर अर्थात सी एच ए आर फॉर्मूला को व्यवहार करिबो एथिरे तुमे देइथिबा कोनोसी नंबर पई पूर्वरो डिफाइन होइथिबा कैरेक्टर एठारे आसी जाइथाय एबे एही फॉर्मूला को व्यवहार करिबा पई एठारे प्रथमे एच कॉलम को सिलेक्ट करो एवं इधर टाइप करो सी एच ए आर तापरे एठारे फॉर्मूला पई एच टू सेल को सिलेक्ट करो तापरे इक्वल टू चिन्ह दियो एवं टाइप करो सी एच ए आर एवं ब्रैकेट आरंभ करो तापरे इधर गोटे नंबर एंटर करो
जो भाई इठार वर्तमान 50 एंटर करा तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर ये दुई आसुची कारण 50 नंबर पर दुई कैरेक्टर पूर्वर डिफाइन करापरि तुम्हें आउ थे इक्वल टू चिन्ह दियो सी एच ए आर टाइप कर तापर ब्रैकेट आरंभ कर एवं यठार एवं 100 एंटर कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर ये डी आसुचे अल्फाबेट अर्थात 100 पाई पूर्वर डिफाइन डी करा सेपरी यार अभ्यास पाई तुम्हें इठारे आउ थे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे सी एच ए आर टाइप कर तापरे ब्रैकेट आरंभ कर एवं इठारे 20 एंटर कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज करी गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर यह ब्लैंक आसुची कारण 20 पाई कौन से कैरेक्टर डिफाइन करा जाए ना अर्थात यह ब्लैंक अटे। से परवर्ती सेल फर्मूलाई यार तुम्हें इक्वल टू चिन्ह दे सी एच ए आर टाइप कर तापर ब्रैकेट आरंभ कर तापर यठार 30 टाइप कर एवं ब्रैकेट को क्लोज कर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर एवं ब्लैंक आसुची कारण 30 पाई ब्लैंक अटे। एवं से परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर एवं इक्वल टू चिन्ह दियो तापर सी एच ए आर टाइप कर तापर ब्रैकेट आरंभ कर यठारे टाइप कर 145 तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर यठार यह कमा आसुची से परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर एवं इक्वल टू चिन्ह दियो तापर सी एच ए आर टाइप कर तापर ब्रैकेट आरंभ कर एवं यठार 79 टाइप कर एवं ब्रैकेट को क्लोज कर एवं देखिपर यठार ओ आसुची लेटर ओ आसुची कारण 79 पाई ओ पूर्वर डिफाइन करा यहीपर भाव तुम्हें कैरेक्टर फर्मूला को व्यवहार करिपर। एबे आस कॉनकेटनेट फर्मूला विषय शिखिबा। कॉनकेटनेट फर्मूला द्वारा तुम्हें दुईटी भागर टेक्स्ट को जोड़ी गोटिए करिपर। उदाहरण स्वरूप जदि तुम्हारा प्रथम नाम एवं शेष नाम दुईटी अलगा कलम रे अच्छी तेबे तुम्हें कॉनकेटनेट फर्मूला को व्यवहार करी ताहाकु गोटिए कलम को आनी परिबो। एही वीडियो साहाज्य रे कॉनकेटनेट फर्मूला विषय रे अधिक सीख। वर्तमान कॉनकेटनेट फर्मूला को व्यवहार करी अलगा अलगा लेखा जाइथिबा शब्द गुड़ी को तुम्हें गोटिए कलम रे जोड़ी परिबो। एथिपाई तुम्हें वीडियो रे देखा जाइथियो भली प्रथम एठारे किछि शब्द टाइप कर जो भाई एठारे वर्तमान टाइप कराई प्रथम कलम रे ट्रिपल डब्ल्यू तीनोटी डब्ल्यू तापर कलम रे डॉट एवं तापर कलम रे टाइप कर वीडियो रे देखाइथियो भली एठारे कंप्यूटर टाइप कर एवं तापर कलम रे तुम्हें एठारे परवर्ती सेल रे शिक्षा टाइप कर एवं ता परवर्ती सेल को जाओ आ गोटे कलम रे एठारे डॉट टाइप कर जो भाई वीडियो रे टाइप कराई एवं तापरे परवर्ती कलम रो एही सेल रे एठारे ओ आर जी टाइप कर। वर्तमान आमे फर्मूला को व्यवहार करी एही अलग अलग कलम रे लिखाई शब्द गुड़ी को जोड़ीबा। एथिपाई प्रथमे तुम्हें इठारे टाइप कर कॉनकेटनेट इठारे टाइप कर जो भाई वीडियो रे टाइप करा जाइछि।
एभली भावरे एटा टाइप कर एवं तापरे फॉर्मूला को व्यवहार करिया पई परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर एवं इठारे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे इठारे टाइप कर फॉर्मूला पई कॉन कैट नेट इठे टाइप कर CONCATENATE तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को आरंभ कर एबे जेउ शब्द गुड़ी को तुम्हें जोड़िया पई चाहुचो ताकू सिलेक्ट कर एबे तीनोटी डब्ल्यू को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कलन दियो तापरे परवर्ती सेल डॉट को सिलेक्ट कर सेमी कलन दियो तापरे कंप्यूटर को सिलेक्ट कर सेमी कलन दियो तापरे शिक्षा को सिलेक्ट कर एवं सेमी कलन दियो तापरे डॉट को सिलेक्ट कर एवं तापरे सेमी कलन दियो तापरे ओआरजी को सिलेक्ट कर एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी या परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो अलग अलग लेखा जाइतिबा कलम रे शब्द गुड़िक मिसी गोटे कलम रे आसी जाइछि अर्थात www.computershiksha.org हो जाइछि। सही परी एठारे तुम्हें आउ थे टाइप कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइए ये टाइप कर www तापरे डॉट परवर्ती सेल ये डॉट टाइप कर एवं ता परवर्ती सेल को जाओ एवं ये टाइप कर गूगल एवं ता परवर्ती सेल ले इठे टाइप कर डॉट एबे ता परवर्ती सेल को जाओ एवं इठे टाइप कर COM एबे या को फॉर्मूला द्वारा जोड़ीबा पाई इठारे तुम्हें फॉर्मूला पाई टाइप कर इक्वल टू चिन्ह दियो एबे इठारे फॉर्मूला टाइप कर concatenate टाइप कर जो भाई वीडियो रे टाइप करा जाइछि तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एवं एही शब्द गुड को सिलेक्ट कर गोटे परे गोटे प्रथमे www को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कलन दियो तापरे डॉट को सिलेक्ट कर एवं सेमी कलन दियो तापरे गूगल को सिलेक्ट कर तापरे सेमी कलन दियो तापरे डॉट को सिलेक्ट कर एवं सेमी कलन दियो तापरे COM को सिलेक्ट कर या परे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एही शब्द गुड़िक मिसी प्रथम कलम को आसी जाइछि एवं www.google.com हो जाइछि। एबे सही परी याको अभ्यास करिया पई आउ थरे तुम्हें फॉर्मूला पई एठारे इक्वल टू चिन्ह दियो एवं एठारे फॉर्मूला पई टाइप कर concatenate जे भली वीडियो रे टाइप करा दैछि तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर तापरे एठारे सिलेक्ट कर प्रथमे ए टू सेल को ए लिखाई टेक्स्ट को सिलेक्ट कर सेमी कलन दियो तापरे एठारे बी टू सेल को सिलेक्ट कर जोठारे 78 लिखा जाइछि एबे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एही दुईटी सेल मिसी गोटे हो जाइछि ए 78। एही भली भाबरे तुम्हें concatenate फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान एग्जैक्ट फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। एग्जैक्ट फॉर्मूला साहाज्य रे
तुम्हें तुम्हारे सीट रे कौन सी टेक्स्ट संपूर्ण भाव समान अच्छी कि नहीं चेक करि परिबो। जदि तुम्हें टेक्स्ट मध्यरे कौन सी अधिक स्पेस भी देइछ तेबे ताहा मध्य मिसिबो नहीं अर्थात अलग देखाइबो। आसो एही वीडियो रु एग्जैक्ट फॉर्मूलार व्यवहार विषय शिखिबा। वर्तमान एग्जैक्ट फॉर्मूला को व्यवहार करी तुम्हें चेक करी परिबो दुईटी जाक समान अच्छी कि नहीं टेक्स्ट किंबा नंबर। एबे एथि पई तुम्हें इठारे टाइप कर प्रथमे एग्जैक्ट तापरे परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर फॉर्मूला पई एवं फॉर्मूला पई इठारे टाइप कर इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टाइप कर एग्जैक्ट EXACT तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। एबे एठारे प्रथम टेक्स्ट को सिलेक्ट कर एठारे A2 सेल को सिलेक्ट कर जोठारे ए लिखा जाइछि तापरे गोटे सेमिकोलन दियो तापरे एठारे आ गोटे टेक्स्ट सिलेक्ट कर एबे एठारे बी को सिलेक्ट कर बी लिखाइथवा A3 सेल को सिलेक्ट कर एबे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एहार उत्तर फॉल्स आसिला कारण A2 सेल एवं A3 सेल समान नुहे कारण गोटे जगार ए लिखा जाइछि एवं अन्यटी जगार बी लिखा जाइछि तेणु उत्तर फॉल्स आसिला। एबे इठारे आई कॉलम रे इठारे टाइप कर छोट ए सेपरी जे कॉलम रे छोट ए टाइप कर। एबे एग्जैक्ट फॉर्मूला को व्यवहार करबा पई इठारे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एग्जैक्ट टाइप कर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर। एबे प्रथम टेक्स्ट इठारे आई कॉलम रे लिखाइतिबा छोट ए को सिलेक्ट कर तापरे सेमिकोलन दियो एवं तापरे जे कॉलम रे लिखाइतिबा छोट ए J1 सेल को सिलेक्ट कर या परे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एहार उत्तर ट्रू आसिला कारण एठारे दुईटी जाक सेल ले छोट ए टाइप कराइछि अर्थात दुईटी जाक समान। सेई भली परवर्ती सेल ले आउ थरे फॉर्मूला पई इक्वल टू टाइप कर तापरे एग्जैक्ट टाइप कर तापरे ब्रैकेट आरंभ कर। एबे एठारे एबे आमे नंबर को नबा एथि पई B2 सेल को सिलेक्ट कर एवं तापरे सेमिकोलन दियो तापरे C2 सेल को सिलेक्ट कर एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज करी गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परबो इठारे उत्तर फॉल्स आसिला कारण इठारे इंग्लिश एवं साइंस ए दुईटी कॉलम रे लिखा जाइतिबा B2 एवं C2 सेल समान नुहे गोटे जगार 78 एवं आ गोटे जगार 84 अछि तेणु उत्तर फॉल्स आसिला। एबे परवर्ती सेल ले इक्वल टू टाइप कर तापरे एग्जैक्ट टाइप कर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर। एबे इठारे B3 सेल को सिलेक्ट कर 69 को तापरे सेमिकोलन दियो तापरे D4 सेल ले लिखाइतबा 69 को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट क्लोज कर एबे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो यह ट्रू आसिला कारण दुईट जाक वैल्यू समान अटे। एही भली भाबरे तुम्हें एग्जैक्ट फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। एबे आमे फाइंड फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। फाइंड फॉर्मूला द्वारा तुम्हें दिया जाइथिबा टेक्स्ट रे कोनसी टेक्स्ट किंबा सिंबल को खोजि परिबो। फाइंड विषय रे अधिक सिखिबा पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे फाइंड फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा एथि पई एठारे तुम्हें टाइप कर फाइंड जो भली वीडियो रे एठारे टाइप कराई छी एठारे एठारे फाइंड टाइप कर तापरे परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर। एबे
फॉर्मूला पाई इठारे प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टाइप करो एफ आई एन डी तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एबे इठारे टेक्स्ट को टाइप करो जहाँ को तुम्हें खोजिया पाई चाहुछो तुम्हारा टेक्स्ट मझीरू एबे आमे कंप्यूटर लिखाई थी टेक्स्ट रो पोजीशन अर्थात क्यों जगह रे लिखा जाय छी ताकु खोजिया पई एठार प्रथमे इनवर्टेड कॉमा दियो तापर टाइप करो कंप्यूटर तापर इनवर्टेड कॉमा को क्लोज करो तापर सेमी कोलन दियो तापर टेक्स्ट को सिलेक्ट करो जो मध्य रो तुम्हें खोजिया पई चाहुछो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो तापर गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखी परिवो इठार उत्तर आसुची पांच अर्थात पांचोटी कैरेक्टर परे तुम्हें सिलेक्ट करिथिबा शब्दटी अछि एबे सेही परि परवर्ती सेल ले फॉर्मूला पाई तुम्हें इक्वल टू टाइप करो तापर इठारे फाइन टाइप करो एफ आई एन डी ब्रैकेट को आरंभ करो तापर जेउ शब्द को तुम्हें चाहुछो तार पोजीशन चेक करिबा पाई ताको इठे टाइप करो प्रथमे इनवर्टेड कॉमा दियो एबे इठारे कॉम को हमें सर्च करिबा तेनु इठे सी ओ एम टाइप करो तापरे इनवर्टेड कॉमा को क्लोज करो तापरे सेमी कोलन दियो तापरे टेक्स्ट को सिलेक्ट करो जहाँ मध्यरु तुम्हें खोजिया पई चाहुछ तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो इठारे आंसर आसुची 12 अर्थात तुम्हें सिलेक्ट करथिबा टेक्स्ट रे 12 टी कैरेक्टर परे तुम्हें चाहुतिबा शब्दटी अछि सी ओ एम एबे सेही बळी परवर्ती टेक्स्ट को सिलेक्ट करिया पई इठारे प्रथमे फॉर्मूला पई टाइप कर इक्वल टू एफ आई एन डी ब्रैकेट को आरंभ कर एबे आमे एही टेक्स्ट टू 8 को सर्च करिबा तेनु इनवर्टेड कॉमा मध्ये 8 टाइप करो तापर सेमी कोलन दियो तापर इठारे A78 लिखाई थिबा सेल को सिलेक्ट करो एवं ब्रैकेट को क्लोज करो एबे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो इठारे वैल्यू आसुची 3 अर्थात 3 नंबर पोजीशन ले इठारे 8 लिखा जायथिबा कैरेक्टर टी अछि एही भली भाबरे तुम्हें फाइंड फॉर्मूला को व्यवहार करी परिबो एबे आसो लेफ्ट फॉर्मूला विषय रे सिखिबा लेफ्ट फॉर्मूला रो सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट रो केतोटी कैरेक्टर को लेफ्ट साइड अर्थात बामो पाखरे देखाइबा को किंबा देखिबा को चाहुछ ताहा बाछी परिबो एही वीडियो को देखो एवं लेफ्ट फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सिखो वर्तमान लेफ्ट फॉर्मूला रो व्यवहार कहिबा पई एठारे प्रथमे तुम्हें टाइप करो एठारे सेल ले LEFT लेफ्ट टाइप करो एवं तापर सेल को सिलेक्ट करो लेफ्ट फॉर्मूला रो व्यवहार कहिबा पई एवं एठे टाइप करो इक्वल टू लेफ्ट LEFT ब्रैकेट आरंभ करो तापर टेक्स्ट को सिलेक्ट करो जेउ टेक्स्ट रु तुम्हें किसी कैरेक्टर को पाइबा पई चाहुछो एबे इठारे कॉनकैटनेट लिखा जायथिबा सेल को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जायछि तापर सेमी कोलन टाइप करो तापर जेतोटी नंबर तुम्हें चाहुछो बामो पाखरु ताको टाइप करो जो भली 3 टाइप कराई तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखी परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा टेक्स्ट रो बामो पाखरु तीनोटी शब्द अर्थात तीनोटी कैरेक्टर आसी जाइछि सेही भली एबे परवर्ती सेल को आउथरे सिलेक्ट करो तापर इक्वल टू चिन्ह दियो LEFT लेफ्ट टाइप करो
तापर ब्रेकेट आरंभ कर एबे इठारे परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर एवं तापर सेमी कलन दियो तापर जेतोटी नंबर तुम्हें बाम पाखरु चाहूँ चा। ताकु टाइप कर जो छ टाइप कर तापर ब्रेकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपारिब तुम्हें सिलेक्ट कर बाम पाखरु छोटी कैरेक्टर आसी जाइछि। एबे परवर्ती सेल ले पुनर्बार फॉर्मूला पाई तुम्हें इक्वल टू चिन्ह दियो एलईएफटी लेफ्ट टाइप करो तापर ब्रेकेट आरंभ करो। एबे इठारे परवर्ती टेक्स्ट www.google.com लिखाई थिवा टेक्स्ट को सिलेक्ट करो तापर सेमी कलन दियो। एबे जेतोटी कैरेक्टर चाहूँ छो तार नंबर टाइप कर जो भाई 9 टाइप कराई अर्थात बाम पाखर 9 शब्द आसीबो तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर टेक्स्टर बाम पाखर 9 कैरेक्टर आसी जाइछि। यही भाव में तुम्हें लेफ्ट फॉर्मूला को व्यवहार करिपार। एबे आसो राइट फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। राइट फॉर्मूला रो साहाज्य रे तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट रो केतोटी कैरेक्टर को राइट साइड अर्थात डाहाण पाखरे देखाइबा को किंबा देखिबा को चाहुछ ताहा बाछि पारिबो। एही वीडियो को देख एवं राइट फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सिखो। वर्तमान राइट फॉर्मूला व्यवहार करने अर्थात सिलेक्ट कर टेक्स्ट रो डाहाण पाखरु कैरेक्टर गुड़ी को आने पर प्रथमे तुम्हें राइट टाइप करो RIGHT तापरे परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो। एबे फॉर्मूला पाई इठारे तुम्हें टाइप करो इक्वल टू RIGHT तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एवं प्रथमे टेक्स्ट को सिलेक्ट करो जो थिरु तुम्हें कैरेक्टर गुड़िक चाहुछ। एबे इठारे कॉनकैटिनेट लिखा जाइथिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट करो तापरे सेमी कलन दियो तापरे डाहाण पाखरु जेतोटी कैरेक्टर चाहुछ सेही नंबर टाइप करो जो भाई इठारे 4 टाइप कर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर टेक्स्टर डाहाण पाखर 4 क्यारेक्टर आसी जाइए से भाई परवर्ती सेल ले इक्वल टू टाइप करो आउ थे RIGHT टाइप करो तापर ब्रेकेट को आरंभ कर एबारे परवर्ती टेक्स्ट को सिलेक्ट करो तापर सेमी कलन दियो एवं जेतोटी कैरेक्टर तुम्हें डाहाण पाखरु चाहुछ ताको इठारे एंटर करो जो भाई 3 एंटर कराई तापर ब्रेकेट को क्लोज करो। तुम्हें देखिपार ये किछि आसु नहीं कारण तुम्हें जो सेल को सिलेक्ट करिथिलो सेठारे किछि भी टेक्स्ट लेखा जाइ नथिला। एबे एठार आउ थे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे RIGHT टाइप करो एवं ब्रैकेट आरंभ करो तापरे एठारे www.computershiksha.org लिखाई थिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट करो तापरे सेमी कलन दियो तापरे 3 टाइप करो अर्थात डाहाण पाखर तुम्हें 3 क्यारेक्टर चाहुछ तापर ब्रेकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर टेक्स्टर डाण पाखर 3 क्यारेक्टर आसी जाइए से ही परवर्ती सेल ले इक्वल टू टाइप करो एवं परवर्ती टेक्स्ट रे तुम्हें राइट फॉर्मूला व्यवहार कर क्यारेक्टर को पाइबापी ये प्रथम राइट टाइप कर RIGHT ब्रेकेट आरंभ कर
एवं इठारे परवर्ती टेक्स्ट को सिलेक्ट करो, तापर सेमी कलन दियो, इठारे दस टाइप करो, तापर ब्रैकेट क्लोज करो एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा टेक्स्ट रो डाहाण पाखर दस टी कैरेक्टर आसी जाइछि। एही भली भाबरे तुम्हें राइट फॉर्मूला को व्यवहार करि पारिबो। एबे आसो मीड फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। जेतेबेले तुम्हें कोनसी टेक्स्ट रो केतोटी कैरेक्टर को मझिरे देखिबा को किंबा देखाइबा को चाहुथाओ सेतेबेले तुम्हें मीड फॉर्मूला रो व्यवहार करिबो। एही वीडियो देखि आमे मीड फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। वर्तमान मीड फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई एही ठारे प्रथमे टाइप करो मीड MID टाइप करो जे भले वीडियो रे टाइप करा दै छी ता परवर्ती सेल को सिलेक्ट करो। एबे एही ठारे फॉर्मूला पई इक्वल टू चिन्ह दियो। एबे फॉर्मूला टाइप करो MID तापर ब्रैकेट आरंभ करो। एबे प्रथमे टेक्स्ट को सिलेक्ट करो जेउथिरु तुमे कैरेक्टर को पाइवा पई चाहुछो। एबे इठारे लेखा जेतिबा www.computershiksha.org या को सिलेक्ट करो, तापर सेमी कलन दियो। एबे स्टार्ट नंबर अर्थात जेउ कैरेक्टर परठारु तुमे तुमरो कैरेक्टर को पाइवा पई चाहुछो सेही नंबर को इठारे एंटर करो। एबे आमे www. परे जेउ शब्द लिखा हैछि सेथिरु कैरेक्टर को पाइवा पई चाहुछु तेनु इठारे 4 एंटर करो, कारण www. या 4टी कैरेक्टर, तापर सेमी कलन दियो, तापर तुमे जेतोटी कैरेक्टर पाइवा पई चाहुछो सेही नंबर इठे टाइप करो। एबे आमे कंप्यूटर कैरेक्टर को पाया पई चाहुछु तेनु यहा 9 कैरेक्टर विशिष्ट, तेनु इठे 9 एंटर करो, तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि पारिबो एठारे कंप्यूटर आसी जाइछि डॉट कंप्यूटर, अर्थात आमे जो 9 लेखिथिलु तेनु सेथि पई 9टी कैरेक्टर आसी जाइछि। सेही भली आउ थरे एठारे फॉर्मूला पई इक्वल टू चिन्ह दियो, MID टाइप करो, तापर ब्रैकेट आरंभ करो, तापर इठारे परवर्ती टेक्स्ट को सिलेक्ट करो, तापर सेमी कलन दियो। एबे स्टार्ट नंबर एंटर करो, एठे स्टार्ट नंबर एबे एंटर करो इठारे www 3 एवं डॉट अर्थात 4 एंटर करो इठारे जो भली वीडियो रे इठारे एंटर कराई छी, तापर आउ थरे सेमी कलन दियो एवं चाहिले तुम्हें इठारे नंबर बढ़ाई पारिबो जेतोडी तुम्हें कैरेक्टर चाहुचो ता परठारु से नंबर इठारे एंटर करि पारिबो। इठारे 5 एंटर करो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी, तापर सेमी कलन दियो एवं तापर एठारे तुम्हें जेतोडी कैरेक्टर चाहुचो टेक्स्ट रो मझिरु ताकु एंटर करो, अर्थात एठारे 6 एंटर कराय छी, तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा टेक्स्ट रो मझिरु 6टी कैरेक्टर आसी जाय छी। सेही बोली परवर्ती सेल रे इक्वल टू टाइप करो, तापर MID टाइप करो, तापर ब्रैकेट को आरंभ करो। एबे इठारे परवर्ती टेक्स्ट लेखाइतिबा A78 एहा को सिलेक्ट करो, सेमी कलन दियो, तापर स्टार्ट नंबर एंटर करो, इठारे 2 एंटर कराय छी, तापर सेमी कलन को दियो, तापर जेतोटी कैरेक्टर चाहुछो ताकु एंटर करो एवं ब्रैकेट को क्लोज करो। एबे गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ, तुम्हें देखि पाइबो इठारे 7 आसी छी, अर्थात तुम्हें जो कैरेक्टर चाहुथिलो ताहा इठारे आसी जाय छी। आसो एबे लोअर फॉर्मूला विषय रे सिखिबा। लोअर फॉर्मूला सहाय्य रे तुमे चाहुथिबा कोनसी टेक्स्ट को लोअर केस अर्थात छोटो अक्षर रे
देखाई पारिबो अर्थात टेक्स्ट गुड़िक छोट अक्षर देखा जिबो। वर्तमान लोअर फॉर्मूला को व्यवहार करी बड़ अक्षर लिखाई टेक्स्ट को छोट अक्षर परिवर्तन करिवा पई प्रथम इठे टाइप कर एल ओ डब्ल्यू ई आर तापरे परवर्ती सेल को सिलेक्ट कर एवं इठारे फॉर्मूला पई इठारे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टाइप कर एल ओ डब्ल्यू ई आर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर तापरे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन दबाओ। तुम्हें देखिपार बड़ अक्षर लिखाई कंप्यूटर वर्तमान छोट अक्षर हो जाए परवर्ती सेल्ले से इक्वल टू चिन्ह दियो तापर टाइप कर एल ओ डब्ल्यू ई आर तापर ब्रैकेट को आरंभ कर तापर आउ गोटे टेक्स्ट गूगल लिखाई टेक्स्ट को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एंटर बटन को दबाओ। से परवर्ती सेल्ले इक्वल टू चिन्ह दियो तापर एल ओ डब्ल्यू ई आर टाइप कर तापर ब्रैकेट को आरंभ कर एवं टेक्स्ट लिखाई सेल को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एंटर बटन को दबाओ। एवं तुम्हें देखिपार तुम्हें जो टेक्स्ट गुड़ को सिलेक्ट कर बड़ अक्षर लिखाई टेक्स्ट गुड़िक छोट अक्षर को आसी जाए। आमे वर्तमान अपर फॉर्मूला विषय शिखिबा। अपर फॉर्मूला साहाज्य तुम्हें छोट अक्षर रे लेखा जाइथिबा कौनसी टेक्स्ट को बड़ अक्षर को परिवर्तन करिपारिबो। एही वीडियो को देखो एवं अपर फॉर्मूला विषय रे अधिक सीख। वर्तमान अपर फॉर्मूला को व्यवहार करी छोट अक्षर रे लेखा जाइथिबा टेक्स्ट गुड़ी को आमे कैपिटल अर्थात बड़ अक्षर रे करिपारिबा। एथिपई प्रथमे एठारे तुमे टाइप कर अपर जो भाई वीडियो रे टाइप कराई यूपीपीईआर टाइप कर तापरे परवर्ती सेल रे एठारे फॉर्मूला पई प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे इठे टाइप कर अपर यूपीपीईआर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर तापरे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर एबे इठारे प्रथमे कंप्यूटर लिखाई टेक्स्ट को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार छोट अक्षर कंप्यूटर लिखाई टेक्स्ट वर्तमान बड़ अक्षर को परिवर्तन हो जाइछि। सही भली परवर्ती सेल्ले आउ थरे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे फॉर्मूला टाइप कर यूपीपीईआर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एबे इठारे गूगल लिखाई टेक्स्ट को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एबे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार छोट अक्षर टाइप कराई गूगल एबे कैपिटल लेटर को परिवर्तन हो जाइछि। सेइ भली परवर्ती सेल रे तुम्हें आउ थरे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टाइप कर अपर तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एबे इठारे आ गोटे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर इठारे टेक्स्ट लिखाई छोट अक्षर सेल को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपार यह कैपिटल लेटर को परिवर्तन हो जाइछि। एही भली भाबरे तुम्हें अपर फॉर्मूलार व्यवहार करिपार। एबे तुम्हारो फाइल को पीडीएफ को परिवर्तन कर एवं तुम्हारो फाइल को सेव कर। जेहेतु आजर क्लास यही ठारे शेष करिबा वर्तमान तुम्हारो फाइल को बंद कर एवं तुम्हारो कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद कर। आजर क्लास रे तुम्हें विंडो मेनुर किछि ऑप्शन गुड़िक विषय शिखिल जेमितिकी न्यू विंडो क्लोज विंडो फ्रीज एवं स्प्लिट तापरे तुम्हें किसी फॉर्मूला गुड़िक विषय शिखिल
ताहा हेउछि क्यार अर्थात कैरेक्टर, कॉनकैटनेट, एग्जैक्ट, फाइंड, लेफ्ट, राइट, मिड, लोअर, वापर एवं ट्रिम। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती